नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं राहुल ऑफिशियल मेडिसिन और आप लोगों के साथ मैं हूँ राहुल। तो देखिए, आज एक बहुत बढ़िया सिरप लेकर आया मैंने। जो आदमी को बहुत टाइम ज़्यादा खांसी आ रहा है, बहुत दिन से खांसी होने जा रहा है, ठीक नहीं हो रहा है, बहुत दवा भी लिया लेकिन ठीक नहीं हो रहा है, तो उसको लिए ये सिरप मैंने आज लेकर आया। देखिए, इसका ध्यान से देख लीजिए। इसका नाम है BRO ब्रोजेडेक्स। ठीक है, इसका नाम है ब्रोजेडेक्स। जिसको हल्का सूखा खांसी आ रहा है, सांस फूल रहा है, कफ नहीं निकल रहा है, तो इसके लिए ये दवा एक नंबर दवा है, एक नंबर सिरप है। तो ये सिरप आप ले सकता है। ये थोड़ा महंगा होगा, लगभग आपको 130 रुपया लग जाएगा, लेकिन सिरप बहुत ही अच्छा है। कोई भी कंपनी का आप ले सकते हैं, लेकिन पैटेंट आपको चाहिए तो ग्लैक्सो कंपनी का आप ले सकता है। तो उसके लिए बहुत ही आपको अच्छा होगा। पैटेंट सिरप मेडिकल से आप ले सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं। तो ये सिरप आपको पूरा एकदम खांसी ठीक हो जाएगा। ये सिरप थोड़ा गर्म, सिरप पीने के बाद थोड़ा गर्म पानी पी लेना, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको थोड़ा सा आपको मेडिसिन भी लेना पड़ेगा, दवा भी लेना पड़ेगा। 2-3 खुराक का टैबलेट भी आपको लेना पड़ेगा। उसको साथ साथ आप खाओगी तो एकदम जड़ से आपको खांसी ठीक हो जाएगा। तो चलिए, मिलते हैं दूसरे वीडियो में, ठीक है।